हाँ ठीक, रेडी। रेडी। अरे अजेश भाई मुझे भी खिला लो यार। अरे पहले अपनी खांसी तो ठीक कर ले। अरे यार मैं दवाई खा आया हूँ यार, एक बार खिला ले बस। आजा फील्डिंग कर ले, इसके बाद तेरा ही नंबर है। ठीक है भाई, पीछे लग जाता हूँ मैं, ठीक है। अबे तू आउट कर रहा है, पहले खांसी का मरीज को हटा। अरे मरीज उतर जा, खेल ले, तेरी बज्जी आ गई है। अबे खेल तो रहा हूँ, देखना। बे गिल्ली वहां पे आग के अंदे, यहाँ क्या कर रहा है? सॉरी भाई सॉरी। सारी बात